नमस्कार शुभदा विद्यालय यूट्यूब चॅनलमध्ये पुन्हा एकदा आपल्या सर्वांचं मनापासून स्वागत आज आपण इयत्ता आठवीच्या वर्गाचा हिंदी विषयाचा तास घेणार आहोत आणि या तासाला आपण हिंदीची द्वितीय घटक चाचणी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका आपण उत्तरासहित सोडवणार आहोत आजच झालेला हा पेपर आहे आणि ही प्रश्नपत्रिका आपल्याला नक्कीच उपयोगी ठरेल एक तासाची वेळ आपल्याला दिली जाईल वीस तासाचा हा पेप वीस गुणांचा हा पेपर आहे यासारख्या इतर विषयांच्याही प्रश्नपत्रिका आपल्याला हव्या असतील तर आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेल बेलकॉनवर क्लिक करा म्हणजे नवीन व्हिडिओची नोटिफिकेशन आपल्यापर्यंत सहज पोहोचेल व्हिडिओ आपल्याला उपयोगी वाटला तर व्हिडिओला लाईक करा मित्रांना शेअर करा आणि यानंतर आपल्याला कोणत्या विषयाची प्रश्नपत्रिका हवी तेही कमेंट करून सांगा यानंतर होणाऱ्या संकलित मूल्यमापन दोनच्या प्रश्नपत्रिकासुद्धा आपल्याला आपल्या या चॅनलवर उपलब्ध होणार आहेत त्याही पाहण्यासाठी चॅनलची प्लेलिस्ट पहा इयत्ता आठवी हिंदी द्वितीय घटक चाचणी प्रश्न पहिला निम्नलिखित पढित पठित परिच्छेद पढ़कर सूचनानुसार कृतिकेची एक जीप द्वारा दी गई चेतावनी डॉक्टर को बुलाऊ दंत चिकित्सक एक एक को बाहर कर देगा मुझे तो छुएगा भी नहीं और तुम सब बाहर दिखाई दोगे दूसरा विधानों के सामने सही या गलत लिखिए एक जीवा ने अविवेकपूर्ण उत्तर दिया गलत दो दात घमंडी थे सही कृति तीन निम्नलिखित कथनों को क्रम अनुसार लिखिए दो तो अंकों के लिए देखिए यहां पर चार वाक्य दिए गए हैं और उसका क्रम दिया गया है पहला वाक्य लिखना है आपको शक्तिशाली दात भी आखिर अपने हार क्यों मानने लगे दूसरा वाक्य है जीप ने दांतों के घमंड को चूर करते हुए चेतावनी दी तीसरा वाक्य है घमंडी दांत अपन थे और चौथा है घमंडी ने दातों ने आखिर जीप को लोहा मान लिया अगला प्रश्न शब्द संपदा के लिए परिच्छेद में प्रयुक्त भावाचक सौंदर्य कर लिखिए हार कड़ापन कविता विनम्रता अगला परिच्छेद में प्रयुक्त प्रत्यय युक्त शब्द ढूंढकर प्रत्यय अलग करके लिखिए शक्तिशाली शक्ति अधिक शाली विवेकपूर्ण विवेक अधिक पूर्ण अगला स्वमत के लिए घमंड मनुष्य का शत्रु है इस विषय पर अपने विचार लिखिए उसका उत्तर है ईश्वर ने हर व्यक्ति को कोई ना कोई हुनर देकर पृथ्वी पर भेजा है अगर आप गणित में अच्छे हो तो गणित में कमजोर विद्यार्थी की मदद कर सकते हैं अपने ज्ञान को बांटना चाहिए न कि उस पर घमंड करना चाहिए घमंड एक ऐसी बुराई है जो मनुष्य के अंदर की हजारों अच्छाइयों को दबा देती है अगला प्रश्न पद्य विभाग निम्नलिखित पद्यवश पढ़कर सूचना के अनुसार कृतिया कीजिए पूर्ण कीजिए इन बातों में अलग होकर धर्म में भी हम सब एक है भाषा में भी हम सब एक है अगला प्रश्न उत्तर लिखे खुदा और भगवान बसता है जर्रे जर्रे कन कण में अगली कृति विधानों के सामने सत्य असत्य लिखिए विविध रंग करते नहीं सबको एक असत्य दो प्यार नगद का काम है रहना नहीं उधार सत्य पद्यंश प्रयुक्त विलोम शब्दों की जोड़ियाँ लगाए लिखिए नकद उधार एक अनेक पद्यांश में प्रयुक्त विशेषण ढूंढकर लिखिए अनेक विविध अलग एक अगली कृति भारत की विविधता में एकता है इसे स्पष्ट कीजिए भारत विविधता से परिपूर्ण देश है इसके विभिन्न भागों निवासियों में बहुत अंतर है संस्कृतियों में बहुत अंतर है इन सभी विविधताओं के बावजूद संपूर्ण भारत एकता के सूत्र में बंधा है भारत माता हमारी माँ है इस भावना ने हमें एकता के सदृढ़ सूत्र में बांध रखा है अगला प्रश्न सूचना के अनुसार कृतिया कीजिए व्याकरण घटक के आधार पर एक निम्नलिखित वाक्यों से रेखांकित शब्दों के भेद पहचान कर लिखिए राजकुमार जी प्रयाग में रहते हैं इसका भेद है स्थान प्रयाग मनुष्य की चरितार्थता प्रेम में है इसका उत्तर है प्रेम भाव अगला जो जीतेगा उसे इनाम मिलेगा उत्तर है संबंधवाचक सर्वनाम माँ क्या कर रही है प्रश्नार्थक सर्वनाम रेखांकित व विशेषण शब्दों के भेद पहचान पण नया ठेकेदार इना ईमानदार था गुण विशेष गुणवाचक विशेषण अगला हर तीसरे दिन नाखून बढ जाते हैं तीसरे संख्या विशेषण अशा प्रकारे विद्यार्थी मित्रांनो आज आपण इयत्ता आठवीची हिंदी विषयाची द्वितीय घटक चाचणी परीक्षेची प्रश्नपत्रिका उत्तरासहित सोडवलेली आपल्याला हा व्हिडिओ नक्कीच उपयोगी ठरणार आहे यासारखे नवनवीन व्हिडिओ पाहण्यासाठी आपल्या चॅनलला सबस्क्राईब करून बेलायकॉनवर क्लिक करा थँक्यू फॉर वॉचिंग प्लीज सबस्क्राईब